हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, एक सैमसंग का वॉशिंग मशीन है टॉप लोड। इसका कंप्लेन है कि इसका मोटर नहीं चल रहा है। तो इसको हमने चेक करने के लिए आए हैं हम। तो देखिए, इसको हम स्पिन पे लगा के चालू किए हैं। तो स्पिन पे लगाए हैं तो इसका पानी ड्रेन कर रहा है, मगर मोटर इसका नहीं चल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसका पानी तो ड्रेन हो रहा है मगर मोटर नहीं चल रहा है। देखिए, इसका टाइमिंग भी घट रहा है। ये टाइमिंग जो दिख रहा है, ये घट रहा है। तो देखिए, इसके हम नीचे जैक पे आ गए, मोटर के जैक पे। देखिए, इसको चालू किए हैं तो इस पे वोल्टेज बता रहा है 236 वोल्टेज ले रहा है, 235 वोल्टेज दे रहा है। वहाँ पीसीबी इसको लाइट दे रही है मोटर को, मगर मोटर नहीं चल रहा है। तो चलिए, इसको देखिए, ये मोटर है, इस मोटर को खोलते हैं। ठीक है दोस्तों, हेलो दोस्तों, देखिए, ये वही मोटर है जो सैमसंग में लगा था। ये जल गया मोटर। ये 165 वाट का ये मोटर है। तो चलिए, इसको बदलना है, नया मोटर लेके आते हैं तो फिर लगेगा। ठीक है दोस्तों।